क्लस्टर न्यूज टुडे और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। ऐसा है कि 16 नवजात बच्चों की मौत होना ये अपने आप में मैसेज हो रहा है कि ये सरकार कुंभकर्णी नींद में सोई है। जो बयान आया था आदरणीय स्वास्थ्य मंत्री जी का, उसमें कहा गया है कि वो तत्व इस दवा में है ही नहीं जिससे बच्चों की मौत होती है, उसकी जांच करेंगे। तमिलनाडु ने ऑलरेडी जांच कर ली थी। ये 16 बच्चों की मौत किसी भी भयावह स्थिति को नहीं दर्शाती, सरकार की सरकारी हत्याओं के चेहरे को बताती है। आज मुख्यमंत्री जी भी आ रहे हैं। 3 दिन पहले तक मुख्यमंत्री जी आसाम में थे, हाथियों को गन्ना खिला रहे थे, कामाख्या में पूजा कर रहे थे, नेशनल पार्क में शेर देख रहे थे, गेंडे देख रहे थे और रील बना रहे थे। अभी जब वो यहाँ आ रहे हैं तो सबसे पहले इस धरती पे उतरे, उससे पहले बर्खास्त करें स्वास्थ्य मंत्री को, तो उनके सार्थकता दिखेगी यहाँ आने की। अन्यथा केवल लिपापोती का मामला चलेगा। मुख्यमंत्री जी, धन्यवाद आपको कि आपकी नींद खुली और आप 5 दिन बाद ये बच्चों की मौत का तांडव मचता रहा और आप छिंदवाड़ा आ रहे हैं। पर भोपाल बैठने से पहले आप स्वास्थ्य मंत्री को बर्खास्त करो तो आपको आने का महत्व है। अन्यथा आप आपका चेहरा पे जो कालिक पुती है उसको पोंछने आ रहे हैं, बच्चों को संवेदना देने नहीं आ रहे। तो मैं फिर से धन्यवाद। भैया, सिर्फ एक डॉक्टर के ऊपर इस मामले में FIR हुई है और किसी भी डॉक्टर को ये पता नहीं होता है, वो लेबोरेटरी नहीं है डॉक्टर। आपने जो तत्व दिखाए हैं उसके आधार पर वो लिखता है। पूरे मध्य प्रदेश में दवाई बिक्री है जी। एक डॉक्टर ने लिखी, सारे डॉक्टरों को बर्खास्त करोगे? बर्खास्त करना चाहिए स्वास्थ्य मंत्री को, बर्खास्त करना चाहिए ड्रग्स का जो कंट्रोलर है उसको, बर्खास्त करना चाहिए PS स्वास्थ्य को, बर्खास्त करना चाहिए कमिश्नर स्वास्थ्य को, इनको करना चाहिए। ये एक डॉक्टर को बताने के लिए कि हमने कार्रवाई की और स्वास्थ्य मंत्री को छोड़ना चाहते हैं, आपकी जिम्मेवारी से बचना चाहते हैं। मुख्यमंत्री की संवेदनशीलता तब दिखेगी इन बच्चों के प्रति, तब जब स्वास्थ्य मंत्री को अभी बर्खास्त करके हेलीकॉप्टर में बैठेंगे।